Morning students, right? So let me start the new chapter, that is ray optics. It's a very big chapter, so let me introduce with this chapter, right? So what is the right here in the ray optics? So first, this is a chapter name is the ray optics, but your topic, the topic is what? So please write down this ray optics, and here let me write the refraction. Is it right? Refraction of light. Is it clear? Yes. So in this chapter, the refraction of light. What is the refraction of light? Because refraction is excluded from the syllabus. Yaad rakhna. So refraction is nothing. It is a phenomena of bending of light. Is it right? You can write. You can note it right. It is a phenomena of bending of light. But what is that bending? Bending is actually the changing of light path when it goes from the one medium to the another medium. These are the examples. ये तुम्हारा ग्लास स्लैब है जो लेबोरेटरी में मिल जाता है. सो व्हेन यू पास द लाइट फ्रॉम द एयर टू द ग्लास स्लैब, दिस इज वन मीडियम एयर और ये दूसरा मीडियम ग्लास. इज इट राइट? दिस इज व्हाट? ग्लास स्लैब. इज इट क्लियर? सो व्हेन इट इज इनसाइड फ्रॉम द एयर टू द ग्लास स्लैब, डेफिनेटली देयर इज अ बेंडिंग. ये तुम देख सकते हो, ये बेंड किधर कर रहा है? टूवर्ड्स द नॉर्मल कर रहा है ना, टूवर्ड्स द नॉर्मल लाइन. आई हैव रिटन ऑल्सो. बट हियर व्हेन वी पास द लाइट फ्रॉम द डेंसर टू द रेयरर, रेयरर मतलब एयर को हम लोग रेयरर बोलते हैं और डेंसर मतलब एज ए ग्लास स्लैब बोलते हैं. इज इट राइट? तो जब ये ग्लास से लेके एयर में जाता है तो ये देखो बैंड किधर कर रहा है? टूवर्ड्स द नॉर्मल नहीं कर रहा है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल कर रहा है. तो ये दो फेनोमेना तुमको ध्यान रखना है, बिकॉज इसमें ही बहुत सारा क्वेश्चन आते हैं तुम्हारा. इज इट राइट? बैंड टूवर्ड द नॉर्मल एंड अवे फ्रॉम द नॉर्मल. इज इट राइट? व्हिच आई हैव रिटन हियर. After that, let me know the laws. First law क्या है? Class 10 में तुम already कर चुके हो. This is incident ray, refracted ray, normal line. All lie in the plane. जैसे ये board में है वैसे board में ही रहेगा, कहीं दूसरे plane में नहीं जाएगा. Okay? Second law कहता है कि साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन. मतलब अगर एंगल ऑफ इंसिडेंट बढ़ेगा तो आर भी बढ़ेगा, सीधी सी बात है. इज इट राइट? ऑन बेसिस ऑफ दैट वी आर गेटिंग अ कॉन्स्टेंट वैल्यू. Just see, mu is a constant value. इसको कहते हैं refractive index. And sin a by sin r, you are getting mu. ये एक formula मिल गया मेरे को, पहला formula. From the law. Is it right? About this angle of incident and refraction. This is also known as Snell's law. ये भी ध्यान रखना है, Snell's का दिया हुआ law है ये. Is it clear? आगे देखते हैं इसमें, right? क्या होता है इसमें? So you can see here, the refractive index, how we write this refractive index? Refractive index of, इसको हम लोग कैसे लिखते हैं? Refractive index of glass, यानी कि नीचे आ रहेगा, with respect to air बोलने से ऊपर ये रहेगा. Is it clear? Or you can say also that refractive index of glass, when the ray comes from, what? Ray कहाँ से आ रहा है? Ray of light आ रहा है तुम्हारा air से glass में. This is also the meaning. Is it clear? Okay. After knowing this, how we write this pattern, let me come here the factors. ये जो refractive index है, is it right? ये तुम्हारा कुछ factors में depend करता है. जैसे refractive index can be changed by changing the pair of medium. Is it right? Refractive index can be changed by changing the wavelength of light. Is it right? You can write by changing, by changing wavelength of light. Yes. वेवलेंथ ऑफ लाइट को चेंज करने से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाएगा. और अगर पेयर ऑफ मीडियम अगर डिफरेंट हो, जैसे ग्लास, पहले मैंने हमने क्या दिखाया था? एयर एंड ग्लास. मे बी इट इज़ एयर एंड वाटर, मे बी इट इज़ वाटर ग्लास, मे बी इट इज़ वाटर एल्कोहल, मे बी इट इज़ स्वीट एल्कोहल, एक्सेट्रा. इज इट राइट? सो व्हेन वी चेंज दिस पेयर ऑफ मीडिया, डेफिनेटली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स विल चेंज. द एग्जाम्पल ऑफ दिस इज द कलर. यू नो बाय दिस फार्मूला, or this is called Causes Dispersion Equation, which is not in your syllabus, but there is a relation that they are always inversely related. They means refractive index and wavelength are always what? Inversely related. And we know by the Vibgyor, V-I-B-G-Y-O-R, you know, wavelength tumhara decrease rehta hai, matlab rate ka sabse jyada wavelength. So if wavelength will high, definitely refractive index will less, which I have written here. Is it right? तो एक कंक्लूजन में तुमको यहाँ से मिलेगा कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ, जब मैं वायलेट कलर दूंगा और रेड कलर दूंगा तो क्या डिफरेंस आएगा इसमें. इज इट क्लियर? ओके.
Now, what is absolute refractive index? Right, you can see here. Absolute refractive index एक नया formula है हमारे पास, right? This is another formula about the refractive index. जो हमारा first formula था, वो Snell's law था. The second formula, velocity of light in air to the velocity of light in the medium. The medium may be the glass, may be water, कुछ भी हो सकता है. उस medium के हिसाब से तुम्हारा refractive index निकला है. Is it right? और जब भी air का रहता है, जब air से वो pass होगा, so here it is a air. तो यहाँ मैंने लिखा नहीं है, because अगर इफ समवेयर यू आर गेटिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऐसा कुछ लिखा है तो समझ जाओ कि दिस इज अ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विद रेस्पेक्ट टू ईयर. जो ईयर का होता है हम लोग उसमें कुछ लिखते नहीं है, इज इट क्लियर? बट इफ इट इज विद रेस्पेक्ट टू सम अदर मीडियम देन वी मेंशन इट, इज इट क्लियर? ओके, ईयर का होने से नहीं लिखते, ध्यान रखना है इसको. दिस इज द वेलोसिटी ऑफ लाइट इन द ईयर टू द वेलोसिटी ऑफ लाइट इन द मीडियम. दिस इज द फॉर्मूला व्हिच आई हैव रिटन हियर इन द डेफिनेशन. नोट द डेफिनेशन. अब दूसरा टॉपिक है तुम्हारे पास प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी. व्हाट इज दैट प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी? सो व्हेन सपोज मैंने कंसीडर किया कि एक रे तुम्हारा एयर से आ रहा है, ग्लास में घुसा, यहाँ मैंने एक मिरर लगाया है जिसकी वजह से वो रिफ्लेक्शन करके फिर से उसी पाथ पे बैक जाएगा. सो देखो ये बैक जा रहा है, फिर इसी पाथ से वो वापस भी जाता है. यस, इज इट राइट? इफ द रे कम्स फ्रॉम द सेम पाथ फ्रॉम विच इट वॉज रिफ्रैक्टेड, जो पहले रिफ्रैक्ट हुआ था उसी से अगर वो आएगा तो द पाथ उसी से वो वापस भी जाएगा. सो नाउ व्हेन द रे कम्स फ्रॉम द एयर टू ग्लास, देखो मैंने यहाँ पे लिखा एयर टू ग्लास, दैट टाइम आई इज द इंसिडेंट, आर इज द रिफ्रैक्शन. वेरी गुड. नेक्स्ट कंसीडर, उल्टा करते, व्हेन द रे ऑफ लाइट पासिंग फ्रॉम द ग्लास टू एयर, जब वो ग्लास से एयर में पास करेगा, देन दैट टाइम आई विल राइट द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फ्रॉम ग्लास टू एयर. देखो मैंने लिखा यहाँ पे, then this will become the incident and I become the refraction. तो हमेशा हम लोग लिखते हैं incident by refraction. This is the pattern always. We follow, है ना? चलो लिख लिया. Now let me compare both the equation. When we compare both the equations, I got one. तो क्या समझ में आया? देखो यहाँ पे लिख दिया मैंने यहाँ पे. Refractive index of glass with respect to air is always reciprocal of the refractive index of air with respect to glass. Just उल्टा रहेगा. और sometimes अगर medium तुमको 1 or 2 में दे दिया, suppose this is a medium 1 and this is medium 2, then refractive index of 2 with respect to अगर 1 निकालना है तो ये हो जाएगा reciprocal of refractive index of, अब लिखेंगे उल्टा, that is 1 with respect to, is it right? Thank you. सो स्टूडेंट, आवर नेक्स्ट टॉपिक इज द रिफ्रैक्शन थ्रू द मल्टीपल मीडियम. अभी जस्ट हमने किया था प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी. सो दिस इज अबाउट रिफ्रैक्शन थ्रू अ मल्टीपल मीडियम. सपोज यू हैव अ ग्लास, यू हैव वाटर एंड ईयर. तो यहाँ पे तीन मीडियम आ चुका है इसमें. फर्स्ट एंड यू नो आई हैव रिटन हियर सम एग्जाम्पल्स ऑफ द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. जैसे ये ग्लास का और वाटर का तुम देख सकते हो, डब्ल्यू फॉर वाटर. ग्लास का विथ रेस्पेक्ट टू डेफिनेटली ईयर, वाटर इज ऑल्सो विथ रेस्पेक्ट टू ईयर. इनका 1.5 और 1.3 होता है. तो इट सिंपली इंडिकेट दैट द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास इज मोर देन द वाटर. तो जहाँ पे मोर होता है डेफिनेटली दैट इज एक्ट एज अ डेंसर. इज इट क्लियर? नाउ इफ आई कंपेयर दिस टू मीडियम, डेफिनेटली ही इज द रेयरर एंड इज द डेंसर. तो किधर होगा? टूवर्ड्स द नॉर्मल. देखो ये थोड़ा सा बैंड नॉर्मल की तरफ किया है. इज इट क्लियर? ओके, आफ्टर दैट इफ आई कंसिडर ग्लास एंड वाटर, देन ही इज द रेयर. तो रेयरर में क्या होता है? अवे हो जाता है. तो देखो थोड़ा सा अवे चला गया. तो फर्स्ट यू हैव टू ड्रॉ दिस, क्योंकि बिना ये ड्रॉइंग किए तुम्हारा पूरा कंक्लूजन्स नहीं आएगा. आफ्टर दैट इट इज इमर्ज आउट इन द एयर अगेन. इज इट राइट? तो फिर से देखो वो कहाँ पे निकल गया? एयर में निकल गया. तो याद रखना है कि इमर्जेंट का एंगल और इंसिडेंट का एंगल दोनों क्या होता है? सेम होता है. यस, दिस इज क्लियर, राइट? एंड वन मोर थिंग, कि अगर मैं इंसिडेंट का रे को देखूं तो ये इसके साथ पैरेलल होता है. एंड वी नो दैट पैरेलल में दोनों एंगल को हम लोग हमेशा सेम बोलते हैं. इज इट राइट? दिस इज वन ऑफ द रीजन. एंड नाउ आई कम पार्ट हियर. फिर देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ, मैंने एयर टू ग्लास लिखा, एयर टू ग्लास लिखा एट द पॉइंट ओ. इज इट राइट? एट द पॉइंट पी I have written it is glass to water. Is it right? This is also I have written it. Clear? Okay. And here refractive index of glass to air also I have written. Sorry, I think I have done a mistake.
this will be the water to here. Is it water to here? Hai? So how we write angle of incidence? Sin I by sin R, R by Y, and at the point Q, it is Y by I. I is equal to E. Written. After doing this all, now compare. Is it right? So comparing, or better we say multiplying, है ना? एक ही बात है. Multiplying equation. Multiplying ये समीकरण multiplying equation 1, 2, and 3. If I multiply all these three equations, I think the refractive index of A to G, refractive index of G to water, and refractive index of water to air. This all we are getting 1. क्योंकि sin I by sin Y multiply sin Y by sin R, and it is sin R by sin Y and sin Y by sin R. In this way, you can see they all are cancelled to give you 1. So, if I other means if suppose in dono ko hi, so refractive index of suppose you want to know W, this one glass. So, ye dono niche chala jayega. Refractive index of this one glass with respect to air, multiply with the refractive index of air with respect to water. Yeah? Written, this is 1. Now, please apply the principle of reversibility. वो भी किसका? किसका apply करते हैं? 1 by mu of WA can be written as AW. उल्टा कर दिया मैंने, principle of reversibility. And this is AG. So, just check it here. What is your answer? Answer is refractive index of glass to water. तो हो गया, पहला लिख लिया तुमने water को ऊपर में. This is refractive index of water. और नीचे आ गया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास. ये है तरीका मल्टीपल लिखेगा, बोथ आर विद रिस्पेक्ट टू एयर. दिस इज अ वे ऑफ राइटिंग, है ना? अगर इसी को 1, 2 में दिया जाए तो कैसे लिखेंगे? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ 1 एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ 2. जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसको पहले ऊपर लिखो न्यूमरेटर, एंड डिनोमिनेटर विल बी द वाटर रिस्पेक्ट, एंड दे बोथ आर विद रिस्पेक्ट टू एयर. नहीं लिखा देखो यहाँ पे ऊपर में, सो दे आर विद रिस्पेक्ट टू एयर. ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए तुम्हारे, इज इट राइट फॉर अबाउट दिस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स.